नमस्कार दोस्तों, एक यहाँ पर बिग न्यूज़ अपडेट निकल के आ रही है कि आरआरबी एनटीपीसी ने अपने जो टाइपिंग टेस्ट लिया था उसका आज रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया गया है। जिन जिन अभ्यर्थियों ने टाइपिंग टेस्ट को दिया था अपने जोन की साइट पर जाकर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और जिन जिन अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो चुका है वह कमेंट में अवश्य बताएं। अभी कुछ जोन का रिज़ल्ट तो आ चुका है और कुछ जोन का रिज़ल्ट आना बाकी है। तो दोस्तों, जिन जोनों का रिज़ल्ट नहीं आया है आप या तो शाम तक या फिर कल तक इंतज़ार कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही ऑथेंटिक अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स।